एक छोटी सी बोरी का छोटा सा एक टुकड़ा रख दे, मेरे बच्चों के संग बैठ के उस पर रात बिता लूंगा। मेरे लिए तो इंसान तू ही, भगवान भी तू ही बंदे, मेरी वफादारी ऐसी कि तेरे लिए जान भी दे दूंगा। ओ मुझे मारते हो पत्थर से, भला तुम ऐसा क्यों करते, फिर काट मैं तुमको लेता, तुम गलत मुझको समझते। मुझे मारते हो पत्थर से, भला तुम ऐसा क्यों करते, अब समझ गया मैं कारण इसका है कि एक कुत्ता हूँ मैं।